अभी पूजा प्रियंवदा ने जिक्र किया था पाशा का कि कहाँ से व्लासोवा नाम था। तो एक जो जुझारू कवि हैं, जो क्रांतिकारी हैं, उनकी एक खासियत है कि वो उनकी दुश्मनी जाति कभी नहीं होती। जब जिस किताब का जिक्र किया है उस वो बर्टोल्ड ब्रेख्ट ने उसका नाटक किया था मदर, तो उसमें जब पावेल की माँ को इन्फॉर्म किया जाता है कि तुम्हारे बेटे को गोली मार दी गई है, तो वो जाके बताता है कि वो दीवार उस जैसे मजदूरों ने बनाई थी, वो हथियार उस जैसे मजदूरों ने बनाए थे, वो गोलियां उस जैसे मजदूरों ने बनाई थी, और तो और जिन्होंने उसे गोली मारी वो भी उससे अलग नहीं थे। तो जो जिसने गोली मारी है, जिसने जो प्रताड़ित करता है, टॉर्चर करता है, वो भी एक किसान मजदूर का बेटा है, तो तू भी मेरा ही है। तो इसी तरह पुलिस के सिपाही को इस तरह देखकर पाश ने, और शायद ये उनके जेल की ही अपनी रचना है, जब तो उसमें वो लिखते हैं कि मैं पीछे छड आया समंदर रोंदियां पैणा, किसी अनजाने पैर नाल जरग दी बाप दी दाड़ी, मन्नता मंग दी दुख सहंदी मां, कि मैं पीछे छोड़ आया हूं समंदर बहाती बहने, किसी अनजाने डर से कांपती बाप की दाढ़ी, मन्नते मांगती गम सहती मासूम ममता, बाड़े में बंधे हुए मेरे बेजुबान जानवरों को कोई छांव में नहीं बांधेगा, कोई पानी नहीं पिलाएगा, और मेरे घर कई दिन शोक से चूल्हा भी नहीं जलेगा। सिपाही बता, क्या मैं तुझे भी इतना खतरनाक दिखता हूं? मेरी उथड़ी हुई चमड़ी और मेरे मुंह से बहते हुए खून में तुझे अपना कुछ नहीं दिखता? तू लाख दुश्मन कतारों में खड़ा होकर शेखी मार ले, पर तेरी नींद से भरी हुई आंखें, पथरा गया माथा, तेरी फटी हुई निक्कर और उसकी जेब में रच गई तंबाकू की जहरीली बदबू तेरी चुगली खा रहे हैं। नहीं सांझी तो सिर्फ हमारी वर्दी सांझी नहीं, पर आज भी तेरे दुख मेरे साथ सांझे हैं। तेरा भी बाप जब सिर से चारे का गट्ठर उतारता है तो उसकी सोई हुई नसों की यही मंशा होती है कि बस अब बहुत हो चुका, अब बुरे का सिर काट दिया जाए। तेरे बच्चों को भी जब स्कूल का खर्च नहीं जुड़ता तो तेरी अर्धांगिनी का भी सीना फट जाता है। तेरी पी हुई रिश्वत जब तेरा अंदर गला देती है तो तू भी हुकूमत की उस शाही रग को काट फेंकना चाहता है जिसने कुछ ही बरसों में तेरी ऋषियों जैसी वर्दी और चंदन जैसा जिस्म निगल लिया। तू लाख वर्दी की ओट में मुझसे दूर खड़ा रहे, पर तेरे अंदर की दुनिया मुझसे दूर नहीं है। हम जो संभालते रहे नुकसान, आवारा रोगी बचपन रहे, आटे से सने हुए गंदे, किसी के लिए खतरा ना बने, और वो जो हमारी खुशियों के बदले बिक गए किसी के लिए चिंता ना बने। तू चाहे दुश्मनों के हाथ की लाठी बन गया है, पर अपने दिल पर हाथ रखकर बता कि हमको किसी और से क्या खतरा है। अब हम खतरा हैं तो सिर्फ उनके लिए जिनसे दुनिया को बस अब खतरा ही खतरा है। तू अपनी मुंह की गालियों को अपने कीमती गुस्से के लिए संभाल के रख, मैं कोई सफेद पोश कुर्सी का बेटा नहीं, इस अभागे देश की मिट्टी में सने हुए हजारों चेहरों में से एक हूं। मेरे माथे का पसीने से मेरे देश का कोई भी समुद्र बहुत छोटा है, किसी भी धर्म का कोई ग्रंथ मेरे जख्मी होठों की चुप से ज्यादा पवित्र नहीं। तू जिस झंडे को एड़ियां जोड़कर सलाम करता है, हम लुटे हुए लोगों के किसी भी दर्द का इतिहास उन तीनों रंगों से बहुत गाढ़ा है, और हमारी रूह का हर एक जख्म उस चक्र से बहुत बड़ा है। मेरे दोस्त, मैं तेरे कीलों वाले जूतों के नीचे दबा हुआ भी माउंट एवरेस्ट से बहुत ऊंचा हूं। तेरे कायर अफसर ने मेरे बारे में गलत बताया है कि मैं इस राज का बहुत बड़ा दुश्मन हूं। नहीं, मैंने तो दुश्मनी का काखा का भी नहीं पढ़ा। अभी तो मैं हार जाता हूं घर की औकात से, अभी तो मैं जमींदार उनके नौकरों के बीच की लरसती कड़ी हूं, अभी तो मेरी दाहिनी बाजू तू मुझसे दूर हुआ फिरता है, अभी तो मैंने नाई के उस्तरों को खंजर में बदल देना है,
راج مستریوں کی کھرپی کے اوپر چنڈی کی وار لکھ دینی ہے اور چمکتے ناروں کو پیدا کرنے والی کوک کے اندر گھما دینی ہے زہر بھری ہوئی موچی کی پھرنی، اور ہنکار بھرتے ہوئے تمہیں ترخان کے گنڈاسے کو اس شیطان کے جھنڈے سے اونچا لہرانا ہے۔ ابھی تو لاگیوں نے لاگ لینا ہے، جو جبلیوں میں آئے گئے لوگوں کے برتن مانجتے رہے۔ میں جس دن ساتوں رنگ جوڑ کر انتر دھنش بنوں گا، اس دن میرا کوئی بھی وار دشمن پر خالی نہیں جائے گا۔ پھر وہ جھنڈے والی کار کے بدبو بھرے تھوک کے چھینٹے میری زندگی کے حسرت بھرے منہ پر نہ چمکیں گے۔ میں اس روشنی کے برج پر اکیلا نہیں پہنچ سکتا، تیری بھی ضرورت ہے، تجھے بھی وہاں پہنچنا پڑے گا۔ ہم ایک قافلہ ہیں زندگی کی تیز خوشبوؤں کا، تیری پیڑیوں کی کھاد اس چمن کو لگی ہے۔ ہم گیتوں کی طرح بہتے ہوئے بیتاب عاشق ہیں، اور ہماری تڑپ میں تیری اداسی کا بھی نغمہ ہے۔ سپاہی بتا، کیا میں تجھے بھی اتنا خطرناک دکھتا ہوں؟